सुबह के 4 बजे, जब दुनिया सोती है, एक बाप अपने बच्चों के लिए सपने जगाता है। खुद थक कर भी वो उनके चेहरे पर मुस्कुराहट देखना चाहता है। तेज धूप, लंबी सड़क, बोझ से भरा कांधा, पर कदम कभी रुकते नहीं। खुद भूखा रहकर भी अपने बच्चों की प्लेट कभी खाली नहीं रहने देता। जब जेब में सिर्फ कुछ सिक्के होते हैं, तब भी वो उन सिक्कों को किताबों में बडाल देता है। और रात के अंधेरे में, जब बच्चे पढ़ाई करते हैं, वो चुपचाप कोने में बैठकर मुस्कुरा देता है, बस उनका फ्यूचर चमक जाए। ये कहानी सिर्फ एक बाप की नहीं, हर उस आदमी की है जिसका प्यार शोर नहीं करता, पर सब बदल देता है। बाप का प्यार दुनिया का सबसे बड़ा सैक्रिफाइस है।